यहाँ से हम डिस्प्ले को निकाल लेंगे आराम से। एक तरफ से सारे निकालेंगे। सारे पेज हम खोलने के बाद हम प्लेट को बाहर निकाल लेंगे। देखिए दोस्तों, इसमें सेम आप देखेंगे यही वाला है जैक। जी जैक हम चेंज करने जा रहे हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे थोड़ा आप देखेंगे कंपोनेंट पे हम ये टेप लगा देंगे ताकि हीटिंग के दौरान इस पे हीटिंग ना लगे। और इधर भी देखेंगे आप थोड़ा, यहाँ भी हमें लगा देना है। सबसे पहले हम इस जैक को थोड़ा यहाँ से पेस्ट कर लेंगे ताकि चिपकाने में आसानी हो। अब देखेंगे कि हमने जैक पूरा अच्छे से लगा लिया है। देखिए दोस्तों, हमने जैक लगा दिया है। अब इसको हम चेक करेंगे कि चार्ज हो रहा है कि नहीं। यहाँ से हमने डिस्प्ले का पत्ता भी लगा दिया है अच्छे से पूरा। अब हमें टेस्ट करना है कि चार्ज हो रहा है या नहीं। देखिए दोस्तों, हमारा जैक बिल्कुल ओके है। देखिए दोस्तों, हमने पैक कर दिया है पूरा फ़ोन। अब हम इसको चारों तरफ ग्लू लगा के चिपका देना है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।